जो ब्लैक होल होते हैं ना, मतलब कि जो अंतरिक्ष में जो गैलेक्सीज के सेंटर में पाए जाते हैं, इन्हें तो आपने कभी ना कभी जरूर सुना होगा, है ना। लेकिन क्या आपको पता है ये पूरी ब्रह्मांड के ना सबसे मिस्टीरियस चीजों में से एक है। मतलब ऐसा है ना कि वैज्ञानिक इसके जो मिस्ट्रीज है ना उन्हें जितना सुलझाने की कोशिश करते हैं, सामने कोई ऐसी ना ऐसी चीजें आकर खड़ी हो जाती है ना जो इस गुत्थी को और इसकी जो मिस्ट्रीज है ना उन्हें और ज्यादा उलझा कर रख देती है ना। क्या आपको पता है कि पिछले दिनों नासा ने ब्लैक होल से आ रही आवाज को ना टेक्नोलॉजीज की मदद से मतलब जानने की कोशिश की, ठीक है। इन रिजल्ट उस आवाज को कंप्यूटराइज करके लोगों के सामने रखा और वो ये है, इसे गौर से सुनिए, ये सच में काफी ज्यादा मिस्टीरियस और भयानक लगता है।